रावला तहसील बचाओ अभियान का बजा बिगुल, आम जन का आक्रोश प्रदर्शन। नमस्कार, इस वक्त आप देख रहे हैं बसंत केसरी समाचार की खास खबर। राज्य सरकार द्वारा रावला तहसील को समाप्त किए जाने की आशंका के बाद लामबंद हुए लोगों ने आज ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के नेतृत्व में रावला तहसील बचाओ अभियान का बिगुल बजाते हुए आक्रोश रैली निकालकर तहसील कार्यालय पर प्रदर्शन किया। अनूपगढ़ विधायक शिमला नायक सहित रावला क्षेत्र के सैकड़ों आमजन इस प्रदर्शन में शामिल हुए। पहले अंबेडकर पार्क में सभा हुई, फिर यहां से तहसील ऑफिस तक रैली निकाली गई। फिर मुख्यमंत्री के नाम प्रशासन को सौंपे ज्ञापन में मुख्य रूप से रावला तहसील को यथावत रखने की मांग की गई। साथ ही आमजन ने सरकार से अनूपगढ़ जिले को पुनः बहाल करने की मांग की। हमारी जो रावला तहसील है इसको यथावत रखा जाए, जिला हमारा बहाल किया जाए। जो हमारी राजफील्ड के अंदर 17 करोड़ के आसपास है, 1700 करोड़ के आसपास हमारा जो पेमेंट पेंडिंग पड़ा वो दिया जाए। और जो 22-23 के अंदर तो 34,000 किसानों का फसल बीमा करापा का पैसा था वो किसानों के खाते में डाला जाए। इंदिरा गांधी के 4 में से 200 में पानी दिया जाए। इसको लेके आज तमाम हमारे गढ़साना ब्लॉक कांग्रेस कमेटी है, अनूपगढ़ ब्लॉक कांग्रेस कमेटी है, तमाम हमारे सरपंचगण, डायरेक्टरगण, हमारा व्यापार मंडल, सभी सामाजिक संस्थाओं ने साथ मिलकर तहसीलदार जी के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपा है कि अगर आपने हमारी तहसील तोड़ी है इसकी माफी 1 से 1 गुजार तो इसको यथावत रखा जाए, उस मांग को लेकर रखा। लेकिन बड़े शर्म की बात है कि स्थानीय जो हमारे भारतीय जनता पार्टी के हमारे नेता है इसी तरह से नहीं बोले। आपकी सत्ता जनता के ऊपर कुठाराघात हो रहा है तो आपको जो सही बात है सरकार तक पहुंचाना चाहिए। कल माननीय सांसद महोदय आए थे, अरे तहसीलें कम थी, वो था जिले को नोटिस पूरे नहीं कर रहे थे, तो टीम वाले कौन से नोटिस पूरे कर रहे थे? कोई मंत्री जी हमें बताते। तहसील को तोड़ा, किस रीजन से तोड़ा आपने? 4 बार सांसद हो आप, केंद्र के अंदर मंत्री हो आप, क्या हमारे एरिया को देखे थे? और लोग माड़ा लेके पीछे पीछे घूम रहे हैं, तो अधिकार है अनूपगढ़ की जनता को। क्या तहसील तोड़ने के उपलक्ष्य में मंत्री जी का स्वागत किया था क्या आप लोगों ने? जबकि इनका दायित्व बनता था कि हमारा जिला बहाल करो, हमारी तहसील बहाल यथावत रहनी चाहिए। अधिकार ऐसी जनता को जिनका स्वागत करते हैं, मान सम्मान करते हैं,